पता है आज मैंने खाया वर्ल्ड्स बिगेस्ट रोल एवर। यस, मैं आई थी साउथ कोलकाता में और सुना है यहाँ पर दुनिया का सबसे बड़ा रोल मिलता है। यहाँ पे आते ही देखा बहुत लाइन लगी हुई थी। खैर कुछ देर बाद मेरा रोल बनाना स्टार्ट हुआ। भाई ये 26 इंच का बनता है और इसे फोल्ड करके फ्राई किया जाता है। वैसे इसके अंदर जो स्टफिंग होती है बहुत सारे टाइप्स के कबाब, सोयाबीन, पनीर, पता नहीं और कितना कुछ डालते हैं। पता है रोल मेरे हाथ में आने के बाद मुझे लग रहा था मैं इसे खाऊं कैसे। मेरे ख्याल से 10 लोग भी नहीं खत्म कर पाएंगे इसे। वैसे ये एक रोल का प्राइस 450 रुपीज पड़ा। सच बताऊं उस हिसाब से मुझे इसका टेस्ट उतना भी खास नहीं लगा। मेरे ख्याल से ये रोल हाइप की वजह से चल रहा है। खैर छोड़ो, मेरा तो 450 रुपए आज डूब गया।